वेकेशंस में नेचर से जुड़ने के लिए फॉरेस्ट स्टेज या कैंप फायर से बेटर कुछ भी नहीं है, लेकिन एस्थमेटिक पेशेंट्स को यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं क्योंकि ऐसे एरियाज में डैम्पनेस ज़्यादा होती है, पोलन कंटेंट्स काफ़ी ज़्यादा होता है और तीसरा स्मोकी एरियाज या कैंप फायर्स में स्मोक का एक्सपोजर हो सकता है। तो फिर ऐसे वेकेशंस को एंजॉयबल और कंफर्टेबल कैसे करें? इसमें हम ऐसे टाइम को चूज करें जब पोलन कंटेंट कम हो, डैम्पनेस कम हो, कैंप फायर्स को अवॉइड करें, अपनी मेडिसिन रेगुलर लेते रहें और इमरजेंसी मेडिसिन को हमेशा साथ रखें।